A very good morning, children. And today it is 16th of April 2021. Like I said, 21st sadi ko 21st saal lag gaya hai. We need to behave more maturely because 21 means yes, you are mature enough. Year is 21. Expectation from you is to behave in a very mature manner, especially when you know corona second wave is there and it is definitely more harmful, more dangerous than the first one. I request children to keep your mics mute. It is disturbing me. Whose mic is on? Oh my god, people are burping. Look at your manners, children. Before I teach, I really have to teach you the mannerism. Who is this child? Parikal Dwivedi. Parikal Dwivedi. Parikal Dwivedi, fine, I am kicking you out of my class. Chalo. Now he cannot. Anybody else who does not know how to behave? Wait, I will do one thing. I will mute everyone. And this is how it works, right? Can't help it. आपसे सारे discussions में बाद में लूंगी. Children, before I come on corona or before I come on the subject topic, my first thing is discipline. It's very important to be disciplined in life. Otherwise, it becomes really difficult for you and for you actually, the person who is indisciplined, life actually becomes very difficult for that person. So discipline is very important in life. Then there is this is school. We are in the school. You are also there on the teams, and you are supposed to attending the school, which means it's a formal setup now, right? And you got to behave properly, right? Discipline always helps you in life, take my word, right? Second wave of corona is very dangerous, right? So you have to have three things: good food, full of nutrients. You are well aware of the balanced diet. In class 6th you have studied, you are in class 9th, bigger children definitely. Second, you need to do some yoga, because I can't ask you to go out and do cycling or go out and play with your friends because it is in the air now, right? And so you can do some skipping at home, you can do some yoga at home, some jogging. There are so many YouTube videos, and do some physical activity at home. Lastly, keep a very positive mental state. It's very important. Keeping a positive mental state is very important. And with that note, let us begin. So previously I have told you about the cell, the basic structural and functional unit of life. I have also told you that cells could be unicellular, cells could be multicellular, and this these cells depending upon the function they perform, they are of different sizes and shapes, right? Our knowledge is till here. We also know the chronology of the discovery of cell and the cell theories. I told you to make a notes of it. I've given you two in-text questions also. So we will continue that. What is this cell made up of? You will be very surprised to know that this nature is a perfect thing. This jo nature hai, prakriti hai, jisne life jisse exist kar rahi hai, everything is so disciplined. Again, today the word of the day is discipline. So our cells are also very disciplined. Everything is working in a disciplined manner. When does the problem arise? When we are in discipline in a way that we do not eat proper food, we do not have a physically active life, हम बहुत सिडेट लाइफ सिडेंट्री लाइफ कर रहे हैं, जी रहे हैं. देर आर नो फिजिकल एक्टिविटीज़. हम
वो चीज़ें देख रहे हैं जो हमें नहीं देखनी चाहिए, हम वो काम कर रहे हैं जो हमें नहीं करना चाहिए, लाइक पीपल गेट इन्वॉल्व इन टू ड्रग्स एंड स्मोकिंग एंड एल्कोहल, ऑल दीज थिंग्स. तो उससे क्या होता है कि सेल का इंटरनल स्ट्रक्चर, इंटरनल बैलेंस डिस्टर्ब हो जाता है. एंड वेन दैट इंटरनल बैलेंस इज डिस्टर्ब, द पर्सन स्टार्ट गेट सफरिंग, दे बिकम प्रोन टू ऑल सो मैनी डिजीजेस, राइट. सो अगेन, वॉट इज द स्ट्रक्चरल ऑर्गेनाइजेशन ऑफ द सेल, एंड वी आर गोइंग टू बिगिन विथ द बाउंड्री वॉल, एंड दैट इज द प्लाज्मा मेम्ब्रेन और द सेल मेम्ब्रेन. आपका घर है, आपका स्कूल है, राइट. स्कूल की एक बाउंड्री वॉल है ना. सो एवरीथिंग विद इन दैट बाउंड्री वॉल बिलोंग्स टू दैट स्कूल. एंड स्कूल कहाँ तक है ये कौन डिसाइड करता है? ये स्कूल की बाउंड्री वॉल डिसाइड करती है. तो प्लाज्मा मेम्ब्रेन और सेल मेम्ब्रेन इज द बाउंड्री वॉल ऑफ द सेल. इट इज अ टू लेयर्ड मेम्ब्रेन, फॉस्फोलिपिड्स प्रोटीन एंड लिपिड्स की बनी हुई होती है. और ये क्या काम करता है, जैसे आपके स्कूल का गेट होता है, एवरीवन कैन नॉट एंटर और हर कोई अपनी मर्जी से बाहर भी नहीं निकल सकता, यही काम प्लाज्मा मेम्ब्रेन या सेल मेम्ब्रेन का है. ये सेल के अंदर की जो दुनिया है उसको बाहर की दुनिया से अलग करती है, सिलेक्टिवली परमिएबल होती है. दो नए शब्द आए, सिलेक्टिवली परमिएबल. सेलेक्टिव मतलब ये चूज करती है कि भाई आप अंदर आ सकते हो या आप बाहर जा सकते हो, ठीक है. परमिएबल आना जाना, ठीक है. तो प्लाज्मा मेम्ब्रेन इज सिलेक्टिवली परमिएबल मेम्ब्रेन एंड इट कंट्रोल्स द मूवमेंट फ्रॉम एक्सटर्नल एनवायरनमेंट टू इनसाइड द सेल और फ्रॉम इनसाइड द सेल टू द आउटसाइड. Now in junior classes you have studied about a word diffusion, है ना. आपने पढ़ा था कि कोई भी चीज़, चाहे गैस हो या लिक्विड हो, ज़्यादा जहाँ पर उसकी कॉन्सेंट्रेशन होगी वहाँ से वो कम अपनी कॉन्सेंट्रेशन की ओर मूव करेगी, है ना. यही तो पढ़ा था. अगर मैं एक इंसेंस स्टिक, अगरबत्ती इस कॉर्नर में जलाती हूँ तो थोड़ी देर के बाद उसकी खुशबू उस कॉर्नर में भी पहुंच जाती है. जो फ्रेग्रेंस पार्टिकल्स थे स्मोक के फॉर्म में, वो कहाँ पर जाते थे? जहाँ पर मैंने अगरबत्ती जलाई थी, ठीक है. वहाँ से वो क्या हुआ, डिफ्यूज होते हुए वो उस एंड पे पहुँचे. दिस इज डिफ्यूजन. पानी भी जिधर ज़्यादा होता है उधर से ही कम की ओर होता है, उल्टी गंगा कभी नहीं बहती है, है ना. पानी हमेशा जहाँ ज़्यादा से, कोई भी लिक्विड ज़्यादा से कम. टेम्परेचर आपका हमेशा किधर मूवमेंट होगा, आपने पिछले चैप्टर में सी ब्रीज, लैंड ब्रीज वगैरह के बारे में पढ़ा था. तो जहाँ पर भी टेम्परेचर या कंडक्शन कन्वेक्शन पढ़ा था, टेम्परेचर हमेशा ज़्यादा से कम की ओर ही जाएगा, है ना. आप पानी में बाल्टी में गर्म पानी रखते हो, भूल जाते हो, आधे घंटे के बाद आते हो, वो पानी सारा ठंडा हो गया. क्यों? क्योंकि हीट जो थी वो बाल्टी से सराउंडिंग एटमॉस्फेयर में डिफ्यूज हो गई, ठीक है. तो सेल्स के अंदर भी आपको पता है, सेवेंथ में आप पढ़ चुके हो कि आर्टरीज जो हैं उनमें ऑक्सीजनेटेड ब्लड आता है, वो हर सेल के पास जाता है, वहाँ पर ऑक्सीजन दे दी जाती है और कार्बन डाइऑक्साइड ले ली जाती है. जो आर्टरी ऑक्सीजनेटेड ब्लड लेकर आ रही है उसमें ऑक्सीजन की कॉन्सेंट्रेशन ज़्यादा है ना, है कि नहीं है? है. तो वहाँ से ऑक्सीजन जो है वो सेल के अंदर ऑक्सीजन सारी यूज़ हो गई, माइटोकॉन्ड्रिया ने यूज़ कर ली सेलुलर रेस्पिरेशन में. तो ऑक्सीजन का अमाउंट सेल के अंदर कम है और आर्टरीज जो लेकर आ रही हैं उसमें ज़्यादा है. क्या हुआ, ऑक्सीजन डिफ्यूज होकर अंदर आ गई सेल के अंदर. जो है वो कार्बन डाइऑक्साइड ज़्यादा है क्योंकि सेलुलर रेस्पिरेशन हुआ है, बाय प्रोडक्ट कार्बन डाइऑक्साइड निकला है, और ये कार्बन डाइऑक्साइड अंदर सेल के ज़्यादा है
और सेल के बाहर कम है, ज़्यादा से कम की ओर डिफ्यूज कर गई। तो जो सेल है आपको पता है वो फंक्शनल यूनिट ऑफ लाइफ है, मतलब हमारी बॉडी के जितने भी फंक्शंस हैं है ना, वो उस सेल के अंदर में हो रहे हैं। ठीक है, तो क्या हो रहा है उस सेल के अंदर में फंक्शंस हो रहे हैं? तो सिर्फ कार्बन डाइऑक्साइड और ऑक्सीजन का ही मूवमेंट नहीं हो रहा है, ठीक है ना, मूवमेंट और भी बहुत सारी चीज़ों का होता है। ये मूवमेंट सेल मेम्ब्रेन कंट्रोल करती है। भाई अगर काम की चीज़ें बाहर चली गई तो भी दिक्कत है, बाहर से जर्म्स वगैरह अंदर चले आए तो भी दिक्कत है ना। तो सेलेक्टिवली परमिएबल, आपका गेट बाउंड्री इट सेलेक्ट राइट। सो ये काम होता है प्लाज्मा मेम्ब्रेन का, ठीक है। अब डिफ्यूजन हो गया, इसी डिफ्यूजन में अभी तो जैसे जो डिफ्यूजन हो रहा है वो ऐसे ही हो रहा है, माना हमने लाइक अगर हमने यहाँ पे परफ्यूम स्प्रे किया या अगरबत्ती करी तो कोई बाउंड्री तो नहीं है, वो अपनी मर्जी से चले गए होते हैं, ठीक है। अगर बीच में अब एक बाउंड्री वॉल आ गई जो कि उनसे स्मोक पार्टिकल्स जो फ्रेग्रेंस वाले उनको ही अलाउ कर रही है उधर जाना, तो इसको हम लोग क्या करेंगे, इसको हम लोग बोलेंगे ऑस्मोसिस। जो डिफ्यूजन एक मेम्ब्रेन के थ्रू हो रहा है उस डिफ्यूजन को हम लोग बोलेंगे ऑस्मोसिस। आई हैव स्पोकन अबाउट टू वर्ड्स, डिफ्यूजन एंड ऑस्मोसिस। मूवमेंट ऑफ पार्टिकल्स फ्रॉम हायर कॉन्सेंट्रेशन टू लोअर कॉन्सेंट्रेशन इज नोन एज डिफ्यूजन, बट वेन दिस मूवमेंट अकर्स थ्रू अ मेम्ब्रेन, सेमी परमिएबल और सेलेक्टिवली परमिएबल मेम्ब्रेन, दिस इज नोन एज ऑस्मोसिस राइट। तो सेल में ये काम होता है। अब हम लोग इसके तीन एग्जाम्पल्स देखेंगे, लेट अस सी द थ्री एग्जाम्पल्स हियर। ओके, ये आ गई ऑस्मोसिस। नाउ हमने ये एक्सपेरिमेंट करने के लिए, और ये ऑस्मोसिस बेटा कब तक चलती है, जब तक कि दोनों तरफ बैलेंस नहीं हो जाता, ठीक है। टिल वी अचीव आ बैलेंस दिस ऑस्मोसिस कीप्स ऑन हैपनिंग राइट। सो व्हाट विल हैपन इफ वी पुट एन एनिमल सेल और अ प्लांट सेल इनटू अ सॉल्यूशन ऑफ शुगर और सॉल्ट एंड वाटर। ये हम आपको क्यों पढ़ा रहे हैं, ये हम आपको इसलिए पढ़ा रहे हैं कि कभी कभी आपने देखा होगा कि पौधों की पत्तियां विल्ट कर जाती हैं, स्पेशली समर्स में, इट्स अ वेरी कॉमन साइट, ठीक है। आपने ये भी देखा होगा कि सपोज किसी दिन आपने पानी कम पिया है ना, तो आपको प्रॉब्लम होने लगती है, होती है ना, और बहुत ज़्यादा ज़रूरत से ज़्यादा पानी पी लिया तो भी दिक्कत होती है। एक बैलेंस तो बना के रखना होगा ना। अच्छा, तो इसके लिए हम लोग तीन एक्सपेरिमेंट करेंगे, और ये एक्टिविटी आप घर पे भी कर सकते हो। दिस एक्टिविटी 5.4 यू कैन डू इट एट होम ऑल्सो। नाउ व्हाट इज हैपनिंग इफ द मीडियम सराउंडिंग द सेल, फर्स्ट कंडीशन, इफ द मीडियम सराउंडिंग द सेल has a higher water concentration than the cell, meaning that the outside solution is very dilute, the cell will gain water by osmosis. Such a solution is a hypotonic solution. ठीक है, क्या हो रहा है, पहला condition हम लोग ले रहे हैं हाइपोटोनिक सॉल्यूशन। अगर जो सेल है, एनिमल सेल हमने रखी है, ठीक है, उसके चारों ओर जो पानी है, उसके पहले एक सॉल्यूशन के दो हिस्से होते हैं, ठीक है ना, एक सॉल्यूशन है टू पार्ट्स एवरी सॉल्यूशन, वन इज सॉल्वेंट वो लिक्विड, और दूसरा होता है सॉल्यूट वो सॉलिड जो उस लिक्विड में डिजॉल्व किया जाता है। फॉर एग्जाम्पल नींबू का शरबत, लेमनेड,
इज अ सॉल्यूशन. व्हाट काइंड ऑफ सॉल्यूशन? वाटर एंड लेमन जूस इज सॉल्वेंट. द शुगर डिजॉल्व्ड इनटू इट इज सॉल्यूट और वो मिलकर एक सॉल्यूशन बन गया. तो अगर हमारा सॉल्यूशन ऐसा है सेल के बाहर का, एक हमने बीकर लिया, आपको दिखाऊंगी मेरे एक और वीडियो में, मैंने घर पे ही एक्सपेरिमेंट आपको करके दिखाया है, तो आई वुड बी शेयरिंग दैट विथ यू. उसमें है ये कि आपने बहुत कॉमन एग्जांपल इसका है, आप देखिए खीर आप खाते हो उसमें किशमिश पड़ी होती है. वो किशमिश क्या होती है? वो स्वेल्ड होती है. ड्राई रेजिन को लो और खीर की किशमिश को लो, ड्राई रेजिन जो होती है वो चिकड़ी हुई सी होती है ना, उसका एक्सक्यूज मी उसका वेट भी हल्का होता है. जब वो खीर में पक जाती तो स्वेल कर जाती. क्यों ऐसा हुआ भाई? रेजिन के अंदर, रेजिन क्या थी, वंस अपॉन अ टाइम इट वॉज अ ग्रेप, इट गॉट ड्राइड अप एंड आफ्टर ड्राइंग अप इट बिकेम रेजिन. व्हेन वी पुट इट अगेन इनटू द सॉल्यूशन, आउटसाइड सॉल्यूशन हैज मोर लिक्विड लेस सॉल्यूट, मोर सॉल्वेंट लेस सॉल्यूट. इनसाइड रेजिन वेरी लिटिल वाटर, मोर ऑफ द सॉल्यूट, मीठा ज्यादा है ना. तो क्या हुआ? मूवमेंट ऑफ वाटर हुआ फ्रॉम आउटसाइड टू इनसाइड. ये क्या हुई? ये हुई एंडोस्मोसिस. व्हाट आई एम गोइंग टू डू, आई एम गोइंग टू गेट अ पेज हियर. सो ओके, देयर इज ओके. चलो अभी मैं बताती हूँ, फिर आपको मैं लिख के बताऊंगी. Just a second. Where do I find the paint? Never mind. Okay. There's no paint. Okay, so let us understand this. This is my beaker, right? In that I have crushed up, I have put a raisin, right? Now it is filled with water. Okay, now what is happening? The from outside the water is what? More water, less solute. What kind of solution it is? It is hypotonic. Again, I'm थोड़ा सा etymology में जाएंगे. Sorry, I'll go into etymology. Etymology कहती है कि words का origin क्या है. So hypo means less, less of solute, more of solvent, more of water. What will happen? Hypotonic solution है, बाहर water ज़्यादा है. So movement of water will be from outside to inside. What will be the result? The result will be that after some time this will become swell. This is the cell will swell. क्या हुआ? Osmosis हुई, बाहर से अंदर की ओर हुई. We will call it endosmosis.
What will we call? We will call it endosmosis, right? So ये हो गया hypotonic solution. Next, let's see what is that. Next, what we did? We took another solution, ठीक है? We took another solution and we put a grape inside it, right? Then in the beaker, I filled a very strong solution of salt. मैंने बहुत सारे पानी कम पानी में बहुत सारा नमक घोला and I put it in the salt solution, right? ये एक सेल है ग्रेप्स और इसको मैंने एक बहुत स्ट्रॉन्ग कॉन्सेंट्रेटेड सॉल्ट सॉल्यूशन में डाला. वी विल कॉल इट हाइपरटॉनिक. हाइपरटॉनिक चिल्ड्रन, समडे आई एम गोइंग टू टेक योर क्लास ऑन एटिमोलॉजी ओरिजिन ऑफ द वर्ड्स. आपको मैंने हाइपो बताया नीचे है ना, कम. हाइपर मतलब ज्यादा, सॉल्यूट ज्यादा है, पानी लिक्विड कम है. हाइपर आपने और भी कहीं सुना होगा, बड़ा ही हाइपर एक्टिव चाइल्ड है, बड़ा ही हाइपर एक्टिव पर्सन है, मतलब ज्यादा ओवर. तो वो सॉल्यूशन जिसमें सॉल्यूट ज्यादा है और सॉल्वेंट कम है, पानी कम है, उसको हम लोग बोलेंगे हाइपरटॉनिक सॉल्यूशन. What will happen in this case? In this case, grapes and इसके अंदर क्या है? Solute है, मीठा है, लेकिन पानी भी है ना, बहुत juicy होता है. तो अंदर अब क्या हो गया? Water ज्यादा हो गया, बाहर water के molecules कम हो गए. Movement of the water will be from inside to outside. And the result would be that this cell will be shrinked. ये cell जो है ये shrink कर जाएगी. The cell will shrink. सिकुड़ जाएगी. क्यों? क्योंकि movement पानी का अंदर से बाहर हुआ. कब तक होता रहा? जब तक दोनों तरफ के water molecules equal या balance नहीं हो पाए. ठीक है? So, क्योंकि यहाँ पर ऑस्मोसिस का डायरेक्शन क्या है? बाहर की तरफ है मूवमेंट. वी विल गिव इट अ नेम, एक्स ऑस्मोसिस. वी विल कॉल इट एक्स ऑस्मोसिस, राइट? दो कंडीशन ये हो गई. तीसरी कंडीशन आती है हमारी, ओके, जहां पर दोनों तरफ सॉल्यूट का अमाउंट बैलेंस्ड है. व्हाट इज हैपनिंग? आई पुट अ ग्रेप इनसाइड इट एंड जितना ही ग्रेप का सॉल्यूशन, जितनी भी कॉन्सेंट्रेशन थी शुगर सॉल्यूशन की, वैसा ही सेम शुगर सॉल्यूशन हमने इसको दिया. वी केप्ट इट इनटू द सेम कॉन्सेंट्रेशन ऑफ शुगर सॉल्यूशन. व्हाट विल हैपन? ऐसा नहीं कि मूवमेंट नहीं होगा पानी का, बिल्कुल होगा. जितना अंदर होगा उतना ही बाहर होगा ये चेंज. जितना मूवमेंट अंदर होगा उतना ही बाहर होगा. ठीक है? तो नेट मूवमेंट क्या हुआ? सेम. सेल के साइज में कोई चेंज आएगा? नो, बिकॉज मूवमेंट इज इक्वल. नेट मूवमेंट इज जीरो. ठीक है? ये कैसा सॉल्यूशन हुआ? आइसोटॉनिक. आइसोटॉनिक, नेट मूवमेंट जीरो है, चेंज इन द साइज नो चेंज, नो चेंज. ठीक है? अब वर्ड हमको यहां मिला, वापस एटिमोलॉजी में आते हैं. आइसो इक्वल. You will be studying in chemistry, isobars, isotopes. Iso means जिनका same हो. तो यहाँ पर water की concentration inside the cell and outside the cell is same. This is an isotonic solution.
right? So this is all about the plasma membrane, children. Double layer membrane होती है. आप जो भी shrinkage देखते हो cell में, है ना, वो सारी या swelling आप देखते हो, it is all because of these three kind of movements: osmosis, exosmosis, endosmosis, and no osmosis, no movement, isotonic solution. Double layer membrane है, protein और lipids की बनी हुई होती है, ठीक है, और animals में भी होती है, plants में भी होती है. We call it cell membrane, we call it plasma membrane. ठीक है, any topic which is left, let me check. Any topic which is left there. Okay, this is all about the plasma membrane. Lipids होती है. Yeah. Please underline this paragraph. Page number 60. The flexibility of a cell membrane also enables the cell to engulf in food and other materials from its external environment. Such processes are known as endocytosis. Cyto means cell. Cell क्या है? Engulf कर ले रही है. कुछ particle मिला, उसको engulf कर लिया. Endocytosis हो गई. Amoeba जो है वो food ऐसे ही तो लेता है. सीटोपोडिया बढ़ाता हुआ जाता है, उसको इनगल्फ कर लेता है, एक फूड वैक्यूल बन जाती है. दिस इज एंडोसाइटोसिस. ह्यूमंस में आपको कहाँ ये चीज मिलेगी? आपको मैंने क्वेश्चन दिया है, थिंक, फाइंड आउट, वेयर डू वी फाइंड इन ह्यूमंस विच सेल डज एंडोसाइटोसिस. ठीक है, विद दिस आई लीव यू टूडे. प्लीज रीड इट, रिवाइज इट. Osmosis, आप लाइफ में पहली बार पढ़ रहे हो साइंस में, देर कुड बी सम कंफ्यूजन, नो प्रॉब्लम्स, आई कैन टेल यू एन नंबर ऑफ टाइम्स टिल यू अंडरस्टैंड दिस. सो द नेक्स्ट वुड बी सेल वॉल, दैट आई बिगिन ऑन द नेक्स्ट टर्न. दीज आर द टू इंडेक्स क्वेश्चंस व्हिच आर योर होमवर्क, राइट? थैंक यू वेरी मच.